कैसे हैं दोस्तों, मेरी चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम घर घर पर पहनते हैं वो कपड़े धोएंगे। तो ये मैंने पाउडर लिया है भी। तो हम पहले कपड़े को बोल देंगे।
तो दोस्तों हमने सब कपड़े धो दिए हैं, अब सुखाना के हैं। दोस्तों मैंने सब कपड़े सूखा डाल दिए हैं। तो मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और प्रीति सावित्री चैनल को सब्सक्राइब करें।